तो गाइस हम यहाँ आए हैं महापर्यटन उत्सव देखने के लिए महाबलेश्वर में। और जैसे देख सकते हैं मेरे पीछे यहाँ पे ड्रोन शो चालू है और बहुत ही प्यारा ड्रोन शो चल रहा है। और हम लोग अब यहाँ पे एंट्री ले रहे हैं, देखते हैं कि आगे का शो कैसा रहेगा और कितना इंजॉयबल रहेगा। चलिए दिखाते हैं आपको इस वीडियो के द्वारा। बहुत प्यारा शो यहाँ पे देखने के लिए देख सकते हैं आप। Guys, I hope you are also enjoying along with me.
सो गाइज आई होप यू एंजॉय दिस लेटेस्ट शो। तो इस वीडियो को मैं यही समाप्त करते हैं। तब तक के लिए थैंक यू, शुक्रिया, बाय बाय, खुदा हाफिज़। और हमें राही प्यार के फिर मिलेंगे चलते चलते, तब तक के लिए बाय।